रास्ते में देखो तो सुंदर है। फाइनली गाइस हमें कैंप साइट दिखने लगी है। भाई सुबह तक वाइट मिलेगा क्या सजीव जी? अगले दिन की सुबह हो गई है। चले तो जाते पर आने का बस डे 2 फ्रॉम कसौल। अच्छा यहाँ पे गाना बजाना हुआ, अच्छे मजे किए। अभी कभी व्यू देखो दिखाते हैं। आज पूरा क्लाउडी मौसम है, देख कितने ऐसा क्लाउडी सा पूरा हो रहा है। बारिश होने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और अगर बारिश हो गई तो बहुत क्रेजी हो जाएगा। या स्नोफॉल भी हो सकता है ऊपर से, है ना? चांसेस तो है कि रात को हो जाए, रात को स्नोफॉल हो जाए तो बहुत बढ़िया रहेगा। भाई जब आप कसौल में आओ ना, ये स्टे में भी आप रुक सकते हो। स्टे तो अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है। तो कितनी पास में यहाँ से रिवर जा रहे हैं, कितना सही लग रहा है। ब्रश करने उधर ही चले गया। कल रात को काफ़ी नाच गाना भी हुआ यार, पर हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए। हम काफ़ी वो फ़ोन अरे फ़ोन भी वो था ना यार, बैटरी डाउन हो गई थी। यहाँ चार्जिंग का वो नहीं है तो कुछ वो नहीं कर पाया। बट अच्छी पार्टी हुई। देखो यहाँ सोए थे, एक बंदा यहाँ, 2 बंदे यहाँ, तो ऑन पड़ा है। टेंट ओवरऑल अच्छा है, अंदर से ही गर्म रहता है और ये बहुत जल्दी सूखता है। यहाँ पानी गिर गया था कल रात को जग से, वो एकदम से सूख गया। ब्रेकफास्ट डन हो गया है गाइस। क्षितिज भाई हेल्दी खा रहे हैं ऑमलेट। क्षितिज भाई नहीं मान रहे, कह रहे हैं हेल्दी खाऊंगा बस। अब हम इसके बाद जाएंगे सीधा खीरगंगा बेस कैंप। यस, वहीं पहुंचेंगे, वहाँ से दिखाएंगे आपको नज़ारे। खीरगंगा बेस कैंप, हम एक बेस से दूसरे बेस कैंप जाएंगे। मौसम में पूरा बारिश के चांसेस दिख रहे हैं, साफ पूरा क्लाउडी मौसम है। अच्छा रोतना में थक गया, दिक्कत है। ऑल सेट, ये छोटा वाला बैग जाएगा ट्रैक पे। सीधे हट जा यार। बैग का है, बैग तेरा आ गए वापस। वापस लॉन्ग रिवॉल्यूशन हिल हिटलर है, मामला अच्छा हो सकता है। इसमें तो काफी है। हमारा ट्रैक स्टार्ट हो चुका है। इसका मैच कर रहा है ना पूरा कलर। नीचे लोअर, ऊपर ब्लैक, सारा ब्लैक ही ब्लैक कर रखा। कहाँ पे दोनों? ओम नमः पार्वती पते, हर हर महादेव। इस व्यू में मन कर रहा है मेरा यहीं पे एक अपना होम स्टे बनाऊं जीवन भर। जा रहा भाई, इधर जाना क्षितिज। अरे एक और क्षितिज, अरे कितने हैं यहाँ हम सकल। क्षितिज भाई आपके तो काफी यार दोस्त है यहाँ पे। फॉर सो गुड गाइज। ये देखो, ये तो सुंदर है, देख। नो डाउट भाई, बनाना बन रही। आ जाओ। रास्ता है गाइज, बट रास्ते में देखो तो सुंदर है, बट काफ़ी थकान भरा है। एकदम कहीं भी नहीं है, थोड़ा सा ही ऊपर चढ़ा है, थक गए। इतने नीचे ऊपर आ चुके। बातें करती है पागल का दिल लगा।
काफ़ी से मतलब बहुत ज़्यादा इजी ट्रैक है, मतलब इसमें तो कोई डिफ़िकल्टी है ही नहीं। देखो बिल्कुल प्लेन रास्ता है, चलने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट सुंदर है ओवरऑल, अच्छा है। सो फार नो कंप्लेंट्स, इट्स गोइंग गुड। As a man, I have responsibility to. I have to choose the difficult part. चल ठीक है, तो अभी देख ये 2 रास्ते हैं, अभी सारे डिफिकल्ट वाले पे बोले। तीन है, सॉरी 3 रास्ते हैं। क्षितिज तो वाइल्ड वाले पे जा रहा है बिल्कुल ही। बताओ गाइस, अगर आपने अभी बोल दिया तो ये देखो, ये हम देखो यहाँ से वैसे पॉसिबल तो है, देख पूरा पास बना पॉसिबल है। यहाँ से देखो एक रास्ता ये भी जाता है, यहाँ से सीधा ऐसे। हाँ ये बल्कि आसान है, इसमें आसान है, थकान नहीं होगी इसमें। प्रॉब्लम हो गई है, ये लोग आ ही नहीं रहे हैं, ज़्यादा लंबा गैप ले रहे हैं। इतना लंबा गैप लेते रहे तो बस कल तो हम जिस टाइम निकलना उस टाइम तो पहुंचेंगे। 3 घंटे हो गए हैं और ये सिर्फ 2 किलोमीटर ही अभी तक चढ़ पाए हैं। बोल रहे हैं उनकी तो आवाज़ तब भी आ रही है, हम यहाँ इतनी तेज चिल्ला रहे हैं तब भी नहीं जा रही। सागा स्लो नाम है ना, स्लो स्लो हाँ दिख तो। चलो भाई, आधा घंटा इंतजार करने के बाद फाइनली लौंडे आई गए हैं। हर हर महादेव। हैं? मिल गए आधा घंटा इंतजार करने के बाद फाइनली। अरे कैसे नोएडा वालों में भी जान कम हो रही है क्या? हैं? साथ में 2 बंदे होते हैं, एक्यूआई लेवल कम हो गया ना। क्या कह रहा है? साथ वाले बंदों को ध्यान रखना पड़ता है ना। तो साथ जब भी तो रुके हुए हम इतनी देर से वहां रुके, वहां भी नहीं आगे दिए, फिर क्या चल थोड़ा और आगे। पीछे रुके हुए थे जस्ट। हाँ हाँ तो मजे में रुक गए थे भाई, कोई एक्यूआई बढ़ा दो। भाई जवान सुशील नहीं रुक जा। बहुत है बढ़िया, इस बार ओए बहुत ही बढ़िया। आजा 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 आजा। गाइस शिवम हमसे ज्यादा ऊपर तो नहीं था, और ऊपर कहीं दिख नहीं रहा तो हम नीचे देख रहे हैं। शिवम आ रही है भाई, बहुत हाई है पिंग भाई। फ्रीक्वेंसी मैच नहीं हो रही थी। रुक जा जहाँ भी है तो रुक जा भाई। अबे गुफा में जा रहा है तो इस साइड रेस लग जाओगे वो सीधे। हाँ बंदर है ना वो। इस साइड रेस से आई एम अलाइव। मिल गया आई एम अलाइव। फाउंड साला शिवम दल्ला सही जगह पे भाई, हमको दे दिया। हाँ साला नीचे उतर रहे हैं, चलने वाला थोड़ी है। प्लेन रास्ता पे खुद ले रहा। अरे गाइस हैं? कहाँ लगा देना, स्टेप तो कर दिया मैंने। रूट में थोड़ी डिफिकल्टी इंट्रोड्यूस हो गई है। रेनकोट वगैरह पहनना पड़ेगा, बारिश काफी तेज होने लगी है एकदम से। लेट हो चुके हैं पर रेनकोट वगैरह पहन लिया। अरे रुक जाओ, रेनकोट पहन लिया है और भाइयों ने भी पहन लिया है। बारिश हो रही है और ये यहाँ पे रास्ता खत्म, वाटरफॉल है और अब हमें इससे ऊपर जाना है। मामला डेंस हो चुका है गाइस, पहली बार ही व्लॉग बना रहा हूँ। पीछे से दिख रहे हैं। आग जल रही है, मतलब वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा, वो कहीं यहीं आसपास ही है। आ जाओ। Hey man, क्या हाल है भाई? how are you doing? How are you doing guys?
All good. Trying to catch your breath because I'm from Delhi. You are from Delhi. मैंने डायलॉग But- काट दिया तुमने. बट आपका नहीं वो तो रिकॉर्डेड है. बट आपका नाम तो आपने बताया नहीं. सेंटा क्लॉज ही थोड़ी बोलेंगे अब हम. आप सेंटा क्लॉज राइट. सेंटा क्लॉज वो क्यों करता? ट्रैक क्यों करता? उसके पास तो घोड़े हैं उड़ने वाले. आप कहाँ गए वो? छोटे मोटे झूठे बोलते रहते हैं. बड़े बोलने आते नहीं. बस 900 मीटर. सॉरी. पड़ेगी गाइस. मामला टेंस हो चुका है. हम जितना कैलोरीज बर्न कर रहे हैं उतनी वापस दोबारा से कंज्यूम कर लेते हैं. वेट में 0% का इफेक्ट आएगा. मैं देखेंगे. ऐसे चढ़ के आए हैं. देखना ही नहीं है. हाँ खड़ा कहाँ है? बहुत इजी है. कैसा लगा देवांश भाई? हाउ यू फीलिंग? ऊपर चढ़ के बताओ फिर भी कुछ तो. खड़े मत करो. ठीक है. फाइनली गाइस हमें कैंप साइट दिखने लगी है. दिख गई है. और हम अभी बिल्कुल सीधा पहाड़, बिल्कुल स्ट्रेट था ये. हाजी भाई जी. गाइस फाइनली आफ्टर अचीवमेंट पूरी कर ली है. लॉन्ग टाइम 7 घंटे लग गए हमें. फाइनली हम आ गए हैं खड़ी चढ़ाई पार करके. अब हम देखते हैं हमारा कैंप कौन सा है. यहाँ में देखते बहुत सारे कैंप हैं. यहाँ डिस्को लाइट भी लग रही है. गलत कैंप में घुस गए थे गाइस. हाँ अभी वहाँ है इतनी दूर. हाँ 1500 देके यहीं रुक जाए क्या? रुक जाते हैं. वहाँ तक तो खो गए यार. साला मिल नहीं रहा है रास्ता. और हमें आसपास भी कोई नहीं दिख रहा. वो तो हम 2 वरना अब तक. पर ये एक कैंप दिख रहा है. इससे पूछते हैं कि जाना हुआ है. हमें याद भी नहीं है कि जाना सही से. तो मुश्किल वाला कर लिया बोलो. हमने ज़्यादा मुश्किल कर लिया गाइस. रास्ता तो वो था आसान सा था. हम तो क्लाइंब भी करके आए हैं. बिल्कुल ही फन हो गया हमारे साथ. और अभी आते आते एक पॉइंट पे खाई थी. उसके आगे हम बढ़ नहीं पाए. तभी हमें सागा दिख गया. भाई देवांश की किस्मत इतनी अच्छी है भाई. स्नोफॉल हो रही है. भैया भाई सुबह तक बस ऐसा हो. हिम्मत है. सुबह तक बिल्कुल वाइट मिले. कितना मजा आ जाएगा. क्रेजी हो जाएगा सुबह तक. स्नोफॉल हो रही है भाई. सुबह तक वाइट मिलेगा क्या सचिव जी? सुंदर. सेंटा क्लॉज आपने तो गिफ्ट ही दे दिया. तुम कुछ मांगो हम ना दें. थैंक यू सो मच. नॉटी चाइल्ड नहीं हो तुम. मैं तो अच्छा बच्चा हूँ. तुम गुड चाइल्ड में लिस्ट हो मेरी. सही करा फिर तो पूरा डिस्टर्ब कर देगा. ये तो अंदर घुस चुके हो तब तक तो. हाँ भाई. हाँ, अभी तो हम ये सोच रहे थे अगर कोई नहीं दिखा ना तो 1500 देके यहीं रुकेंगे भाई. सारे डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं. कहाँ बढ़ रहे हैं? तीनों लोंडे टेंट पे हैं. और अभी थोड़ी सी स्नोफॉल हुई. अभी टेंट आधा खुल रहा है. टेंट तो टेंट जैसा ही है. मतलब टेंट में ऐसा कुछ है नहीं. बाहर से कोल्ड ब्रीज के मजे लिए जा रहे हैं बस. ठंड है काफी. ये गत्ता भी नीचे ठंडा लग रहा है यार. लगा ऐसा नहीं है. ये आपको थोड़ा ठीक ठीक सो है. यहाँ ये थोड़ा ठीक ठीक सो है. धीरे धीरे लगेगी ठंडा भी. लगेगी तो पक्का. क्षितिज भी उठ गया है रात को फीवर के बाद. निकलने वाले हैं बस अब हम लोग. हो गया है हमारा खीरगंगा का ट्रैक कंप्लीट. रुक भी लिए. ठंड भी बहुत हो रही है. निकलने के लिए बिल्कुल तैयार. चले चलो लेट्स गो. कभी भी प्रेशर बन सकता है रास्ते में. अच्छे से हो नहीं पाया है मामला.
अब कोई आए मुझको रुलाए। आगे आगे रुक जाता हूँ, इतना स्लो आ रहे हैं यार लोग बाग। क्या बोलोगे? ज्यादा ज्यादा अच्छे से नहीं उतर रहा मैं कुछ। ये लोग आराम से आ रहे हैं, इनको इनसे नहीं चला जा रहा, इनके अंदर नहीं रह गया स्टेमिना। इतना तो स्टीप है भी नहीं। हम जैसा हम जहाँ से हम आए थे ना, जब रास्ता भटके थे वो कुछ ऐसा था, देखो बिल्कुल जहाँ पे रास्ता नहीं था, हम क्लाइम करके बना दिया नया। ऐसे दो हाथ पैर से दोनों से क्लाइम करके हम ऐसे चढ़े। और रात के टाइम आए थे, रात का टाइम अंधेरे में। बताओ भाई। भाई मानी पटी, यहाँ तो रास्ता बना हुआ है यार। मैं फिर से क्रॉस करके बहुत आगे आ गया और लोगों से कोई भी नहीं दिख रहा। ऊपर जाके रुकता हूँ। अच्छा लगेगा बट ये थकाने वाला नहीं है, मतलब ऐसे इसमें थकान जैसे कुछ नहीं है। छोटी छोटी सी चढ़ाई है, 1.5 में कम दिख रही है। बट क्या था, एक डॉगी रास्ता दिखाता वो लेके आया, है ही नहीं कोई आसपास। फाइनली गाइस हम लोग पहुंच गए हैं वापस नीचे। कंप्लीट कर लिया, देख सकते हैं एकदम फ्रेश है। अभी इस पानी में कूद जाएंगे। ये इतना सुंदर है, ये पानी भी यहाँ देखो। पे कुलगा डैम है, ये व्यास नदी है, ये थोड़ा सा नीला नीला है। बट ये हमारे इस ट्रैक की एंडिंग। तो हम आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाएंगे। कौन सा गुरुद्वारा था? मणिकरण गुरुद्वारे की। एंड देन उसके बाद हम क्लोज करेंगे क्योंकि फ़ोन मेरा भर चुका है। आप लोग जैसे सब्सक्राइब करते रहेंगे मेरे पास पैसे आते रहेंगे। एक पॉइंटेड चोट और दिखाएंगे हम आपको भी दूर से। वो रही सामने एकदम नुक निकली हुई है उसकी, वैसे बचा कर रखा। दिवांश पे बैठा था। फाइनली लास्ट पार्ट ऑफ आवर ट्रिप मणिकरण गुरुद्वारे के पास है। ये है मणिकरण गुरुद्वारा साहिब, और यहाँ पे हॉट स्प्रिंग भी है जिससे ये धुआं आ रहा है, ऐसा कुछ दिखता है। चलें क्या? चलो आओ आओ। वॉल्केनो स्प्रिंग्स की वजह, इसी वजह से ये होता है गर्म पानी में। ट्रिप खत्म हो चुकी है फाइनली। आ चुके हैं गाइस वापस अपने शहर। और यहाँ जहाँ हम गए थे वहाँ से भी ज़्यादा ठंडा कुछ दिख नहीं रहा। सोसाइटी के अंदर है, सामने बिल्डिंग है, कैमरे में फिर भी दिख रही है बट वैसे तो दिख ही नहीं रही है। यहीं पे हमारा व्लॉग ख़त्म होता है। अब फिर से एक व्लॉग होगा किसी और दूसरी ट्रिप पे।